Hello and welcome to my YouTube channel. In my previous video, I took you all to an old age home. We heard what an old couple had to say to us. The only wish that they expressed was that they wanted to stay in a family in the fag end of their lives. Many of you who saw the video wrote to me saying how much they were touched seeing the video, that they cried seeing that old couple talk. Many of you also wrote to me asking what they can do, that they really want to contribute, they really want to do something. What I have to say is, firstly, charity begins at home. Look into your own homes first. Are your parents being loved enough? Are your parents being taken care of enough? Secondly, outside your homes, when you see old people moving in malls, shops, on the roads, attend to them if they need help. Don't laugh at them if they do something awkward in public. If they are standing in front of you in a queue, don't lose patience if they take a little bit longer time. Develop empathy, develop love, develop compassion. Thirdly, do visit an old age home near your house. Every old age home that I have visited, the inmates had only one request: please do come again as soon as possible. More than money, clothes, etc., what they want is the gift of your time. Go spend time with them, talk to them, make them laugh, just hear them talk. Have patience to listen to them. That is the only thing that they want: attention, love, the gift of your time. In my previous video, I had told you that the first video would be the first part of a series. Today I bring to you the second in the series. The video that I'm sharing with you today is the lovely moments that I experienced in that old age home. The beautiful moments, the laughter, the love, the joy, the small jokes that they crack. This video is going to be completely in contrast to what I have shown you in my previous video. There was a purpose there, there is a purpose here. At the end of this video, I will tell you what is my purpose behind showing you what I am going to show you now. Keep watching. बैठो क्या? दो साल हो. आपको बैठना है? हाँ, बैठो. मेरे को क्या? आपको खड़ा रहने को तकलीफ नहीं होता? नहीं. अच्छा, तो खड़ी रहेगी. देखा, हम लोग थक जाते हैं ऐसे ऐसे से. अरे अरे अरे. आपके नाम क्या बोला? अभी रुक्मी. हाँ, रुक्मी. कितने टाइम से हो आप यहाँ? अभी इधर कितने टाइम से हो? कहाँ रहे? दो साल हो. दो साल हो. और आप कहाँ के हो? रावड़ा रहती थी. यहाँ पे? हाँ, बॉम्बे. रावड़ा. आपकी एक बेटी है? हाँ, एक बेटी. कहाँ रहती है वो? हड़पसर को आगे. हड़पसर से भी आगे रहती है. उसकी शादी हो गई है? हाँ, अरे बड़ा बड़ा छोकरा है उसका. हाँ, यहाँ पे आप कब से आए? नहीं, दो साल हो. वो इधर आती है आपको मिलने के लिए? नहीं नहीं आती है. क्यों नहीं आती है? क्या मालूम है मेरे. आप उनको फोन करके नहीं पूछते हो? नहीं, फोन नहीं आए ना. और नंबर नहीं दिया? आपको बात करने का मन करता है? मन करता है अपनी बेटी से बात करने का? मन करता है आपको? अगर फोन करके वो बोले हेलो, फोन नंबर नहीं ना मेरे को. आपको लेकिन मन करता है बात करना है आपको बात? ठीक है. आप कहाँ? हड़पसर के आगे रहती है वो? अच्छा, ठीक है. उरुड़ी, उरुड़ी, कंचन उरुड़ी. अच्छा, उसके आगे रहता है. ठीक है. आपकी बेटी इधर आती भी नहीं है? नहीं आती. क्या हुआ? हाँ, वो तो खींच ही रहे हैं फोटो. आपके साथ खींचना है? ठीक है, ठीक है. ले लिया, ले लिया, ले लिया, ले लिया, ले लिया, लिया, लिया. वो है ना, आप बात करेंगे ना तो वो दिखेगा. वो इधर है, इधर है, इधर है, इधर है. आप अपनी बात अगर बता, देखो देखो, दिख रहा है इधर से आपको? दिखा दिखा, आपकी आपकी शक्ल दिख रही है? हाँ हाँ हाँ, दिख गया. और तुम्हारा तुम्हारा
पहला मैं भोईवाड़ा भोईवाड़ा मानो मैं अच्छा इधर ही है बॉम्बे में बॉम्बे में अच्छा अच्छा था उधर था क्या करते थे आप मेरा धंधा था धंधा था हाँ चप्पल का धंधा था पेट मेरा दर्द हुआ क्या चलने को नहीं होता क्या एक कोविड का वकील है वकील ने इधर आके घर में कोई नहीं था घर में तो मेरा औरत तो मर गई एक ही लड़के है वो शादी बने के अपने घर के रहे चाहे दूसरा बच्चा तो नहीं है अच्छा अच्छा तो लड़की आती है मिलने को हर महीने आती है हर महीने और आपकी तबीयत अभी कैसी है तबीयत ये देखो आपके पानी होता अच्छा हाँ है ना डॉक्टर को दिखाया आपने डॉक्टर को भी दिखाया है दोनों आपका ऑपरेशन हुआ है अच्छा ये गुर्दे को तकलीफ है चलने को नहीं होता अच्छा अच्छा ऐसा है क्या मन करता है मतलब ऐसा कोई इच्छा है आपकी आपके कुछ मन करता है क्या है लेकिन तो क्या है अच्छा बताओ ना बताओ तो अरे हुआ नहीं हुआ वो दूसरा बात लेकिन मैं को अब मैं आपसे बात कर रही हूँ ना मुझे आपसे बात करना अच्छा लगता है आप तो आपको पता है एक चीज़ मैं बताऊँ आपको मेरे पापा के जो पापा हैं मेरे दादाजी वो नहीं रहे अभी वो इस दुनिया में नहीं है आपका जो फेस है ना उनसे बहुत मिलता है मुझे अच्छा इसलिए ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने हाँ वो दादाजी के साथ में बहुत मस्ती करती थी जब भी मैं छोटी थी ना तो मेरे पापा की शिकायत मैं दादाजी से करती थी तो बताइए मैं पूछ रही थी आपसे कि आपका क्या इच्छा है इच्छा मेरा तो कुछ नहीं रहता अपने कुछ वक्त मिलता हाँ अभी आपने क्या बोला बात बदला बात बदला बात बदला अभी आपके बात इधर तो सब ओके क्या खाली माँ बाप नहीं मिलते वो तो है नहीं ना ऐसा ये अपना वो भी नहीं साथ नहीं है साथ नहीं मतलब अपना परिवार बोल के कोई साथ नहीं है साथ नहीं है अभी इधर इधर जो हम रहता है एक रूम में ना कोई साथ है कोई साथ वही साथ कोई लेके जाना चाहते जाती ना ट्रिप अगर जाती उनकी और दूसरी बात ऐसा है जो कोई पार्टी आती है वो अपने को घूमने को लेके जाती लेके जाती है अच्छा और आपको अच्छा लगता है घूमना भी अच्छा लगता है पंडरपुर देखा आनंदी देखा ये सब कुछ एक पार्टी ने हमको बताया समझा या इधर कुछ कम नहीं खाली एक ही कमाई के माँ बाप नहीं है बाल बच्चे नहीं है एक आप कहाँ के हैं कांजुरमल बॉम्बे के ही है हाँ अच्छा अच्छा घर में कौन कौन उसका माँ लड़की का मर्द है उसका दो एक लड़की एक लड़की नहीं दो लड़की ये दो लड़की लड़की मुल्क में अपने घर छोड़ दिए अभी आपके घर में कौन कौन थे आपके घर में आपका बेटा हाँ तो और आपकी बीवी वहीं पर ही है आप सिर्फ इधर आ गए तो क्यों आप इधर आ गए प्रॉब्लम हो गया था इसके लिए तो अभी वो लोग आते हैं आपसे मिलने के लिए आपकी बात होती है उनसे लेकिन क्यों फिर बाद में आप वापस क्यों नहीं जाते उनके पास हाँ नहीं जाना है आपको वापस आपको यहीं पे अच्छा लगता है यहाँ रहना है आपको ऐसे आपकी उम्र कितनी है 72 याद तो गए सब आपके सब गया इधर ही गया था इधर रहे थे तभी गया बॉम्बे में गया था किसी ने तोड़ा लड़ाई की ऐसे कैसे गिर गए अरे अरे थैंक यू सो मच देखो इसमें जो स्वाद है ना आपको और किसी चीज में स्वाद नहीं मिलेगा खुद तोड़ दिया क्यों ये खुद दांत तोड़ा बोलते हैं पान खा के गिर गया काम क्या करते थे आप अभी आपको वापस नहीं जाना यही रहना है अभी ऊपर जाना है ऊपर जाने के पहले कुछ करना है बोलो तो आपके मन में क्या है वो बोलो आप बताओ मुझे आपके मन की बात जानना चाहिए
अभी अभी वो लोग आपका परिवार वाला लोग आपको लेने को आएगा तो आप जाओगे? क्यों नहीं जाने का? अभी तो अभी का 72 इयर्स ही हुआ है, अभी आपका उतना उम्र नहीं हुआ है, 72 बहुत ज्यादा भी नहीं है। अच्छा है ना, बच्चे के साथ रहने को मिलेगा, आपकी बीवी के साथ रहने को मिलेगा आपको, अच्छा है ना? जब है तो आप उनको बताते क्यों नहीं हो कि आप कहाँ हो? अब लेकिन यहाँ अच्छा लगता है आपको? चल रहा है, चल रहा है, जिंदगी जी जा रही है, कुछ मतलब ऐसे ही। हाँ मैं भी समझ सकती हूँ, वो तो मैं समझ सकती हूँ। आपको अगर अभी कोई आपको लेकर आने के लिए आया तो वो लोग आपके परिवार वाले लोग नहीं आएंगे? आपको इतना विश्वास है वो नहीं आएंगे? आप ही तो छोड़ के आए हो उनको। उनको मालूम नहीं कि हम यहाँ हैं। और किसी ने बता दिया कि आप यहाँ पर भी करके? बहुत बताए। मैं बता दूँगी तो? क्या? आए तो आप जाओगे कि नहीं जाओगे वो बताओ? आएगा तब तो बात है। आएगा तभी आप जाओगे कि नहीं जाओगे? कुछ आपको इच्छा है कि नहीं वापस जाने का या नहीं वो बताओ। थैंक यू। हाँ ये बताओ, वो छोड़ो, बाकी का आप आएगा नहीं वो छोड़ो, अगर वो आए तो आप जाओगे कि नहीं जाओगे? आएगा तो आप जाओगे, आपको इच्छा है कि नहीं वो बताओ। इच्छा है हाँ ना? हाँ आप है ना। और आपके परिवार में आपका कौन था? भाई है। भाई का भी यही बॉम्बे में आपके पति ने दूसरी शादी की? दूसरी शादी कर दी। 3 साल के बाद छोड़ा? एक साल के बाद छोड़ दिया। बच्चे बच्चे नहीं है? और यहाँ पे कैसे आया? मैं अच्छा तो कभी इधर लेकर आया आपको? अच्छा तभी कौन लेकर आया आपको? अच्छा। और वैसे अभी आपकी तबीयत कैसे है? अच्छा। अभी तबीयत अच्छा है, अभी सब कुछ मतलब खाने पीने में कोई तकलीफ नहीं होती ना आपको? આજના બાળકો છે એ લોકોને પોતાના મા બાપની વેલ્યુ નથી ને, એ લોકોને કહેવા માટે કે પોતાના મા બાપને વેલ્યુ કરો, અને એ જ નહીં મોટા થયા પછી પણ લોકો શું કરે, એ લોકો પોતાના કામકાજમાં પોતાની જિંદગીમાં એટલા વ્યસ્ત હોય છે કે જેમ હવે આ આશ્રમ છે, અહીંયા અમે અમારા જેવા લોકો આવીએ, અમે તમારા સાથે બેસીએ, તમારી સાથે વાતો કરીએ તો તમને ગમે છે? અમે મસ્તી કરીએ તમારી સાથે બેસીએ, વાતો કરીએ, તમારા એક દાંતના ફોટો ખેંચીએ, તો પછી તમને ગમે ને? તો કેટલા પૈસા કમાય? કેટલા કમાશો? એક ફોટોના 100 રૂપિયા? ઢોકળા બાંધીને બેસું ના ત્યાં. એમ કરું બુદબુદી કરીશું? હજુ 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 લગાવીને જો કેવું છે. બહુ સરસ આઈડિયા છે, સરસ આઈડિયા છે. ગાવાનું એટલું ગાયનું બધા છે પણ અવાજ નથી.
You have this muchi, then daddy. See. Now you have one ear. Yeah, remove the ears because it's you. No use, yeah. No use of this ears. He cannot hear. No. Remove it. But it looks good. It should be there. Human body, no. So it should be there. And then you have at least small hair. Oh. little hair you are having. And then you are having little hair here. This is Haridas. Okay. Good. But Bhadra was my fault. Did that make you smile? Did that make you laugh a little bit? Well, if their visuals can bring so much of joy, can bring smile on your face, make you laugh, just imagine how much they are still capable of bringing joy in a household. How much they are still capable of making a family smile. And what do? Confine them to an old age home. Confine them to a place where they have no one to laugh with, no one to share joy, no one to share love. Confine them to a place where they have no one to talk to like a family, where there are no children playing around, where there is no one to sit with them and spend time, hear them talk. The purpose of me showing you this video was to tell you that they are still alive, that they are still alive. They are not dead yet, that they are still alive.